वेलकम टू स्कॉर्पियो रीबिल्ड। आज है डे 5। आज हमने गाड़ी का फ्रंट बम्पर, साइड फेंडर और सारे डोर ओपन किए। साइड फेंडर के अंदर काफ़ी ज़्यादा कचरा और मड जमा हुआ था जो रस्ट का मेन रीज़न बन रहा था। जब चारों डोर ओपन किए तब क्लियरली पता चला कि पीछे वाले डोर्स की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। ये सब प्रॉब्लम सॉल्व होंगी ताकि बिल्ड की फाउंडेशन स्ट्रांग रहे। अब नेक्स्ट स्टेप में जो हमने इंटीरियर खोला उसको कलर के लिए भेजना है, तो आप लोग कलर का सजेशन कमेंट में दीजिए कि हम कलर क्या कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।